सेंसर है, इसको बोलते हैं एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड टेम्परेचर सेंसर, जो इसकी हार्नेस ये इंजन के टॉप में लगी होती है। और इसके जस्ट साइड में ये पाइप जो है, ये सेंसर, ये पाइप कनेक्ट होती है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड प्रेशर सेंसर, यानी कि ये टेम्परेचर को मेजर करता है, ये प्रेशर को मेजर करता है। और इसका जो सेंसर लगा हुआ है वो EGR सिस्टम, जो EGR वाल्व है उसके सिस्टम के नीचे से जाते हुए यहाँ पे लगा हुआ है।